ये वीडियो आपके लिए है। पूछा क्या गुरूर क्या है? जवाब मिला खाक से बने इंसान का अपनी औकात से भूल जाना। ये चाहतों के सब भूत उतर जाएंगे, तुम भी भूल जाओगे, हम भी मर जाएंगे। वो भी मुकम्मल तोड़कर बोला, ऐसा भी क्या कर दिया मैंने? वो भी मुकम्मल तोड़कर बोला, ऐसा क्या कर दिया मैंने? तो